अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है जनाब बकरों और बकरियों को अगर सर्दी लग जाए यानी कि उनको ज़ुकाम हो जाए या खांसी हो जाए तो उसका क्या कोई इलाज है, ये आज हम आपसे शेयर करेंगे। तो कोशिश करें वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो होता क्यों है, क्योंकि जब इंसान थोड़ी सी लापरवाही करता है ज़्यादा सर्दी में तो आपके जानवर का जो है वो ज़ुकाम लग जाता है, वो उसको ठंड लग जाती है, जिस वजह से जो है वो ज़ुकाम शुरू हो जाता है, उसका नोज़ बहना शुरू हो जाता है, जिस वजह से जो है इसका देसी इलाज हम आपसे शेयर करेंगे। आपने ले लेना है जनाब, ये एक तो बड़ी तंग करती है मुझे, मेरे साथ खेलती है। तो अच्छा, आपने ले लेना है जनाब मोटी इलायची एक, इसके अलावा आपने दालचीनी का ले लेना है, ठीक है। एक जानवर के लिए 1 गिलास जो है तकरीबन होना चाहिए पानी इसमें डाल लें, ठीक है। और जब ये थोड़ा सा उबलने लग जाए तो इसमें जो है वो तकरीबन इतना आप जो है वो पीस जो है वो गुड़ का डाल दें। एक जानवर के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अगर ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप ज़्यादा भी कर सकते हैं। मोटी इलायची और दालचीनी और आप हस्बे ज़ायक़ा आप इसमें सौंफ भी ऐड कर सकते हैं। ये चीज़ें जो है आप इस्तेमाल करके जो है वो आप अपने जानवर का जो है वो ज़ुकाम का इलाज और खांसी का इलाज और सर्दी का इलाज, तीनों चीज़ों का एक ही चीज़ में जो है वो इलाज हो जाएगा और आपके जानवर को जो है वो फ़ौरी आराम मिल जाएगा, उसकी सर्दी की शिकायत और उसके ज़ुकाम। अगर आप जो है वो एक जानवर को जो है वो 3 दिन मुसलसल देंगे ना तो उसका जड़ से जो है ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा और खांसी भी जो है वो 90% कम हो जाएगी। यानी कि अगर बहुत ज़्यादा थी तो उसकी जो है वो कभी कभार होगी खांसी, उससे अलावा अगर आप ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो आप जो है वो हफ्ते में, उसके बाद 3 दिन जो रेगुलर इस्तेमाल करें, उसके बाद हफ्ते में 2 दफ़ा इस्तेमाल करें ज़्यादा सख्त सर्दी में, तो आपके जानवर की जो है वो सेहत भी ठीक हो जाएगी और वो कमज़ोर भी नहीं होगा और वो ठीक भी हो जाएगा। तो मेरे इस छोटे जानवर को जो है वो हुई थी सर्दियों में, यानी कि लास्ट मंथ में, तो जब धुंधें पड़ रही थी बहुत ज़्यादा, तब जो है उसको सर्दी की शिकायत हुई थी। तो मैंने जो है सबको पिलाया था। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, इसका एक तो जो है सर्दी नहीं लगेगी, जानवर को ज़ुकाम और खांसी से जो है वो बचा रहेगा। माशाल्लाह आप देख सकते हैं किसी को कोई खांसी और ज़ुकाम नहीं है। अगर आप भी इसको इस्तेमाल करेंगे तो आपके जानवर की खांसी और ज़ुकाम जो है वो जल्द अज जल्द जो है ठीक हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।